नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद यूट्यूब चैनल हाईटेक देसी। स्वागत है दोस्तों आपका। दोस्तों, अभी पीछे आपने वीडियो में देखा कैसे एक प्लेन मेरे सर के ऊपर से बिल्कुल होके गुजर रही है। ये बिल्कुल न्यू एंड ट्रेंडिंग टॉपिक है टिकटॉक पे। तो आज मैं अपने इस वीडियो में यही बताऊंगा आपको कि कैसे आप भी सेम इसी तरह से अपने इस वीडियो को शूट करके और सेम इसी तरह प्लेन आपके सर के ऊपर से गुजरता है और गुजरेगा, और आप भी अपना वीडियो स्टेटस ऐसे ही अपडेट कर सकते हैं, जो कि न्यू एंड ट्रेंडिंग टॉपिक है। तो आज अपने इस टॉपिक में मैं आपको यही बताऊंगा। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, आप उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें मेरा चैनल। और साथ ही आइकॉन बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि जो भी वीडियो जो मैं रोज अपलोड करता हूँ नए नए, वो आपको सही समय पे और तुरंत सबसे पहले देखने को मिले, उसकी नोटिफिकेशन अच्छे से चली जाए। और हाँ दोस्तों, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों, सिर्फ एक क्लिक की बात है, एक क्लिक में आपका बिल्कुल कुछ भी नहीं जाता है, और ये एक क्लिक जो है वो हम लोगों को ग्रो करने में और सर्वाइव करने में बहुत मदद करेगा। तो प्लीज़ दोस्तों, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल। तो आइए देखते हैं कैसे, स्क्रीन पे चलते हैं, देखते हैं कैसे बनता है ये वीडियो इस तरह। तो प्लेन वाले वीडियो को हमें एडिट करने के लिए, बनाने के लिए चाहिए होगा वन एंड ओनली काइन मास्टर का मॉड वर्जन। काइन मास्टर का मॉड वर्जन अगर आपके पास नहीं होगा तो मुझे इंस्टाग्राम पे आप मैसेज करना, मैं उसका लिंक आपको सेंड कर दूंगा। यहाँ पे देने में कॉपीराइट का इशू आ सकता है, तो मैं काइन मास्टर ओपन कर लेता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे, 9:16 का रेशियो लेना, और हमें वो वीडियो चाहिए जो हम लोगों ने अपना शूट किया हुआ है। मैंने एक सैंपल वीडियो शूट किया हुआ है, तो मैं उसको ले लेता हूँ। दोस्तों, देखते हैं कि क्या कोई एक्स्ट्रा पार्ट तो नहीं है। तो मेरे में है, तो मैं ट्रिम टू राइट कर दे रहा हूँ। फिर लेफ्ट में आ जाते हैं, लेफ्ट में भी देखते हैं क्या एक्स्ट्रा पार्ट्स हैं, मैं उनको भी ट्रिम करके राइट क्लिक कर ले रहा हूँ। इसके बाद इसके स्पीड को हम कम कर देंगे अपने हिसाब से, थोड़ा बड़ा कर लेंगे। ठीक है, ये स्पीड को कम कर दिया है मैंने। फिर इसके बाद आएंगे इसके क्रॉपिंग के ऑप्शन पे, और इसको चूंकि मेरा काफ़ी दूर है तो मैं इसको जूम इन कर ले रहा हूँ कुछ इस तरह से, जिससे कि नज़दीक आ जाए। और इसके बाद राइट क्लिक कर लेते हैं, और इसके बाद आते हैं लेयर के ऑप्शन पे। लेयर के ऑप्शन पे आने के बाद एक चीज़ और दोस्तों, कि इसके साउंड को म्यूट कर देना है, कहीं कोई अनवांटेड साउंड ना हो। लेयर के ऑप्शन पे आए, मीडिया के ऑप्शन वहाँ भी आता है। फिर एक वीडियो जो हम लोगों ने लिया होगा ग्रीन स्क्रीन का प्लेन का वीडियो है, वो आपको मैं सर्च टर्म, आप चाहे तो यूट्यूब पे डायरेक्टली ग्रीन स्क्रीन प्लेन वीडियो करके, या फिर मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं ले लेता हूँ, ये है दोस्तों। और इसके बाद सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको क्रोमा की को इनेबल कर देना है कुछ इस तरह से। इसके बाद देख लेना है कि कहीं ग्रीनिश टच ना रह जाए इसमें। ये देखिए, मैंने इसके कलर जो कंट्रास्ट है उसको एडजस्ट कर दिया है। और फिर इसके बाद राइट क्लिक कर लेंगे और अपने हिसाब से इसको थोड़ा सा सेट कर लेंगे ऊपर या नीचे, जिससे अननेचुरल ना लगे। ये देखिए, ये तैयार है। और एक सेकेंड, इसके भी साउंड को हम म्यूट कर दे रहे हैं। अब इसको चलाते हैं, देखते हैं कैसा इसका इम्पैक्ट आता है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया लग रहा है, और इस तरह के वीडियो आजकल ट्रेंडिंग है टिकटॉक पे। आप इस तरह के वीडियो, इसको एक बात और कि आप इसको अपने हिसाब से ऊपर नीचे ये सेट कर सकते हैं जो भी आपको लगे। और यहाँ से वीडियो चला जा रहा है, तो इसके बाद मैं ट्रिम टू राइट कर दे रहा हूँ इसको, क्योंकि अब इसकी ज़रूरत है नहीं। तो ट्रिम टू राइट इसको भी कर देते हैं। और ये देखिए, अब इसको प्ले करके देखते हैं कि क्या इम्पैक्ट आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल सर के ऊपर से कितनी अच्छी तरीके से ये निकल रहा है प्लेन। और आप इसको थोड़ा सा, इसका ग्रीनिश टच अभी भी है, तो ये देखिए, अब देखिए ये कितना बढ़िया तरीके से सर के ऊपर से गुजर रहा है ये प्लेन। और आप भी इस वीडियो को अपने वीडियो के साथ बना के, और कोई बाउंडेशन नहीं है कि इसी तरह का शूट करें। आप चाहे तो रनवे की तरफ निकल जाएं, वहाँ से शूट कर सकते हैं, या फिर किसी भी खाली स्टेडियम में, मैदान में, या सड़क पे, कहीं भी आप इस तरह का कर सकते हैं और अपने हिसाब से वीडियो शूट कर सकते हैं। दोस्तों,
अच्छा लगा हो यार तो फिर भाई इसको लाइक कर दें प्लीज़, और साथ ही मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि एक क्लिक है, केवल एक क्लिक की बात है। एक क्लिक में आपका कुछ भी नहीं जाता है, और हमें सरवाइव करने में आपका एक क्लिक काफ़ी मदद करेगा। तो प्लीज़ आप, अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं रोज़ रोज़ अच्छे अच्छे वीडियो लाता हूँ। और आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज के लिए इतना ही। बहुत जल्दी और बहुत अच्छे एक नए टॉपिक के साथ मैं फिर से आपके बीच आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।